अगर गाइस आप लोग गेम प्ले कर रहे हो और आपका कॉल आ गया है तो आपका दोनों का आवाज़ सुनना है एक साथ। तो सेटिंग करने के लिए आप लोग को बताने वालों को सेटिंग ऑन करना है। तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर एंड तक देखना है। और चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो में। आप लोग यहाँ पे मैं एंड स्क्रीन ऑन करूँगा। स्क्रीन तो गाइस आप लोग क्या करना है कि मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर रहा हूँ तो आप लोगों को दिखाई पड़ जाए क्या होने वाला है इस वीडियो में। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो गाइस सबसे पहले क्या करना है, आप लोग को सेटिंग में आना है। और सेटिंग में आने के बाद कैसे आप लोग को नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आप लोगों को दिखाई पड़ रहा होगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इसमें क्लिक कीजिएगा गाइस। तो नीचे ऑप्शन दिखाई पड़ रहा होगा आप लोग को, एक ऑप्शन यहाँ दिखाई पड़ रहा है गाइस। नीचे उसके वाइब्रेशन का ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब। और यहाँ पर लिखा हुआ साउंड असिस्टेंट गाइस, इसमें क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ साउंड असिस्टेंट मीडिया प्लेयर और मल्टीमीडिया ऐप्स, इसको ऑन कर दिया गाइस। और नीचे लिखा हुआ मल्टीप्लाई ऑडियो रिकॉर्डर, दोनों को ऑन कर दिया गाइस। तो आप लोग का दिखाई पड़ जाएगा और अच्छा से रिकॉर्डिंग कॉलिंग हुआ सब होगा गाइस। ऑन करके देखना, दोनों का आवाज़ एक साथ सुनाई पड़ेगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब कर लेना।